बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साजिद कैसरानी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। दोस्तों, आज का जो मेरा टॉपिक है, हाउ टू यूज़ पल्मोनॉल बेस्ट कफ सिरप। तो पल्मोनॉल बेस्ट कफ सिरप जो है, इसको कैसे इस्तेमाल करना है और इसके बारे में मैं आज आपसे डिस्कस करूँगा। इससे पहले तमाम दोस्त जो हैं मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें। तो दोस्तों, पल्मोनॉल जो सिरप है, अब इसके अंदर जो है एंटी हिस्टामिन शामिल है, और इसके अंदर एक्सपेक्टोरेंट है, डीमल्सेंट है, सिंपैथोमिमेटिक और एंटीटसिव जो है ये अज्जा शामिल हैं इसके अंदर। आप इसमें क्लोरफेनड्रामीन जो मेलिएट है वो 100 mg है, टर्फिन हाइड्रेट 200 mg है, और उसके अलावा जो है अमोनियम क्लोराइड है 500 मिलीग्राम, और इसी तरह मैंथोल एफिड्रीन भी इसके अंदर शामिल हैं। तो ये जो तमाम अज्जा हैं, ये इसको एक यूनिक किस्म का एक कफ सिरप बनाते हैं। तो ये जो कफ सिरप है, इसका टेस्ट भी बड़ा अच्छा है, और उसके बाद ये प्रोडक्टिव कफ जो है, बलगमी खांसी जो है, उसमें ये बेहतरीन दवा है, और इसका बड़ा ज़बरदस्त इसका रिज़ल्ट है। तो इसके अलावा जो इरिटेटिंग कफ है या किसी भी और तरह की कफ है, तो उसमें भी ये इफ़ेक्टिव इसका रोल है। तो इसको इस्तेमाल जो है वो किया जा सकता है। जो बड़े हैं वो 2 चम्मच सुबह दोपहर शाम इसको लेंगे, और इवन जो छोटे हैं तो वो भी इसको बच्चे इस्तेमाल कर सकते हैं, 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम। तो इसका जो है काफ़ी इसका अच्छा रिज़ल्ट है इसका। अब इसमें इसके साथ एंटीबायोटिक्स जो हैं वो भी ऐड करनी पड़ती हैं, ताकि फिर जो रिज़ल्ट है वो अच्छा होता है, और कफ जो है वो ठीक हो जाती है। तो दोस्तों, ये बलगमी जो प्रोडक्टिव कफ है उसमें स्पेशली जो है ये सिरप जो है ये बड़ा लाजवाब सिरप है, और इसके बड़े ज़बरदस्त इसके रिज़ल्ट हैं। तमाम दोस्त जो हैं वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें। शुक्रिया।